फ्रेंड्स, आज हम जानने वाले हैं एक बहुत ही पावरफुल एक्यूप्रेशर पॉइंट के बारे में। इस पॉइंट का नाम है पेरिकार्डियम 6। अगर किसी का जी मचला रहा है, नोज़िया या वॉमिटिंग जैसा फील हो रहा है उसको, या फिर उसको स्ट्रेस या एंजाइटी फील हो रही है और वो अपने माइंड को जो है शांत करना चाहता है, या फिर हिचकियाँ आ रही हैं और रुकने का नाम नहीं ले रही हैं, या फिर चेस्ट एरिया में कोई भी आपको एसिडिटी या कोई और प्रॉब्लम आपको फील हो रही है, तो उस कंडीशन में आप इस पॉइंट को प्रेस कीजिए और तुरंत आप इसका रिज़ल्ट अनुभव कर सकते हैं। ये एक बहुत ही पावरफुल डिजिटल पॉइंट है एक्यूप्रेशर का, और ये हमारे हाथों में ही है, रिस्ट में। तो आइए जानते हैं इस पॉइंट के बारे में, ये कहाँ पे लोकेटेड है और कैसे और कितनी देर हम इसको प्रेस कर सकें ताकि हमें बेस्ट रिजल्ट्स मिल सके। फ्रेंड्स, ये पॉइंट हमारे रिस्ट में 3 फिंगर्स नीचे लोकेटेड है और इस पॉइंट का नाम है PC6 या पेरिकार्डियम 6। इस पॉइंट पे हमें थंब या प्रॉप से जेंटल प्रेशर देना है इन सर्कुलर और अप एंड डाउन डायरेक्शन फॉर 1 to 2 मिनट्स। 1 to 2 मिनट्स प्रेशर देने के बाद आप अपने थंब जो है हटा लीजिए और आप सेम प्रोसेस को रिपीट कर सकते हैं 5 to 10 टाइम्स, जब तक आपको रिलीफ फील ना हो जाए। ये पॉइंट हमारे दोनों ही हाथों में लोकेटेड है। आप दोनों हाथों पे या फिर बारी बारी एक हाथ पे भी दे सकते हैं, बारी बारी दोनों हाथों पे भी प्रेशर दे सकते हैं, और आपको तुरंत रिलीफ फील होगा अपनी जो भी आपके रिलेटेड प्रॉब्लम है।